हेलो व्यूवर्स, आज का हमारा व्लॉग है स्मॉल डेयरी फार्म व्लॉग। आज हम आपको एक छोटे से डेयरी फार्म की सैर करवाएंगे, जिसमें आपको छोटे इंजन पे चारा काटने वाली मशीन चारा काटते हुए दिखाएंगे। भैंसें, गाय और उनके बछड़े वो भी दिखाएंगे, और सेटअप कैसा है वो भी आपको दिखाएंगे। आइए तो फिर शुरू करते हैं जी। ये देखें जी, ये इनका रहायशी कमरा है, यहाँ पे इनको बांधते हैं। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं। ये अभी मुकम्मल हो रहा है, ये सामान पड़ा हुआ है, आहिस्ता आहिस्ता सेटअप मुकम्मल हो जाएगा। चलें जी, शुरू करते हैं। ये जी साहीवाल ते वलैती दा क्रॉस अच्छा वा जी। यह वच्छी है जी जर्सी ते वलैती जी, वलैती दा क्रॉस जी। ते यह वाली गाई जी प्योर वलैती विच है जी गाई, माशाअल्लाह। चेक करो जी, भाई दा शौक माशाअल्लाह। अच्छा, खाई जाओ शाबाश। बिल्कुल जी बिल्कुल। वैसे इनू थोड़ा जिहा नीवा कर छड़ो हाँ, जे तेल ओवर कहंदे तुसीं हुंदा ते ਉਹ जिथे किला कड्ढिया तुसीं उस तो पूरा नीवा नहीं हो जी। डर ही गई हैं तू। किने किन्ने मारना जी? अच्छा अच्छा अच्छा, है जी बहुत ही चंगी जी। आ जी आहो, सेहत ते तुहाडे नालों भारी है।